Morning students, today we will do sound of A in notebook. sound of A के words write करेंगे. आपने vowels learn किए थे A, E, I, O, U 5 vowels थे, learn किए थे आपने. तो उनको साउंड भी बोलते हैं, वावल को क्या बोलते हैं, साउंड भी बोलते हैं. तो फर्स्ट नंबर पे क्या है, ए. तो हम साउंड ऑफ ए के वर्ड्स राइट करेंगे. ओके, रीड विद मी. यस, बी. ऐसे आपको कैपिटल कर्सिव वाला बनाना है, बी. ओके, बाकी स्मॉल. फर्स्ट लेटर कैपिटल आएगा और बाकी स्मॉल. A T bat, BAT bat. Yes, number 2. C A T cat, CAT cat. H A T hat, HAT hat. Number 4. M A T mat. ऐसे ज्वाइन करके लिखना है आपको. R A T rat. Yes. Number 6. V A N van. P A N पेन. तो इस तरह से वन लाइन आपको आपके पेरेंट्स राइट करके देंगे, डेट एंड डे ऑल्सो, और 2 टाइम्स आपने पेंसिल से राइट करना है. बहुत सुंदर, सेम. इसको रीड भी करना है और राइट भी करना है. ओके, थैंक यू.